इधर देखेंगे सभी लोग। आपका जो नेक्स्ट रैपिड आ रहा है, रैपिड का नाम है इनिशिएशन विद बॉडी सर्फिंग। ठीक है, रैपिड का नाम है बॉडी सर्फिंग इनिशिएशन। सभी लोग एक साथ चलेंगे। चलो पैडल फॉरवर्ड। थैंक यू। चलो पैडल फॉरवर्ड। हट क्यों रही है? ध्यान देना। तुम्हारा चलो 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 फास्ट। चलो भाई चलाओ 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 चलाओ। भाई का रेस्क्यू करो, भाई का रेस्क्यू करो। चला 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 पैडल बैक मारना। उसको पकड़ना। अरे टी पकड़ा भाई, उसको टी पकड़ा। रस्सी पकड़ के रखो। लो भाई पकड़ाना नहीं। हाँ भाई मित्र, मेरी पुरानी कंपनी में आजा। तेरा आजा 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 चल ठीक है। बहुत अच्छा गुड। चलो चलो बैठो बैठो। नहीं नहीं जाएगा, नहीं जाएगा चप्पल। ऐसा हम तो का चालक है, बहुत बढ़िया है। चलो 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 पीछे पीछे अपनी अपनी बाहर बैठो बाहर बैठो बाहर बैठो बाहर बैठो। एक काला पूछ गए हो।